नज़ला ज़ुकाम छिंकू के लिए जो मैं नुस्खा बना के रखता हूँ क्लिनिक के लिए, उसमें एलियम सिपा, नेट्रम म्योर, सबाडिल्ला, जस्टेशिया 30 में लेके इसको कम्बिनेशन बना लेना है। और साथ इसके कभी कभी इन्फ्लुएंज़ा देनी पड़ती है 200 में या 1 एम में। तो इसके साथ जो मैं देसी मेडिसिन इस्तेमाल करता हूँ उसका नाम है हुब्बे शफ़ा। हुब्बे शफ़ा जो है उसका मैं नुस्खा आपको फिर किसी वीडियो में दे दूँगा। ये फ़िलहाल आप जो होम्योपैथी मेडिसिन है ना, जो मैं अपने क्लिनिक पर कम्बिनेशन इस्तेमाल करता हूँ, तो वो यही है। ये नीचे वाला नुस्खा है, ये अलग नुस्खा है, ये अलग है, लेकिन मैं जो बना के रखता हूँ वो यही है। आप भी बना लें और क्लिनिक पर रखें, तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इसका।